मम्मी मम्मी, ओफो मम्मी, वो मुकुल मिल गया। पल्लवी, मम्मी ये सब क्या था? कुछ नहीं, मैंने आपसे कहा था कि मैं मुकुल से प्यार करती हूँ, फिर भी आपने क्या? हाँ, मैंने हमेशा कहा था आपसे कि मैं मुकुल से प्यार करती हूँ, फिर भी आपने नहीं। पल्लवी, तुमने विक्रम के बारे में कहा था मुझे, तुमने इस बारे में मुझे कभी नहीं बताया। चलो ठीक है, मैंने आपसे क्या कहा था कि मैं विक्रम से प्यार करती हूँ, अब कहती हूँ कि मैं मुकुल से प्यार करती हूँ। लेकिन मैं बरखा से प्यार करता हूँ और बरखा मुझसे। पर तुमने कहा था कि तुम मुझसे प्यार करते हो, और तुमने ये भी कहा था कि तुम्हें ऑफिस में शिखा के अलावा कोई और लड़की भी पसंद है। हाँ, मैंने कहा था, लेकिन वो लड़की कोई और नहीं, बरखा है। मॉम से इतना यंग लड़का कैसे प्यार कर सकता है? और मॉम, आपको शर्म नहीं आई अपनी बेटी से उसका प्यार छीनने के लिए? देखो पल्लवी, तुम्हारे लिए मैं मुकुल को छोड़ दूंगी, तुम नाराज मत हो। पल्लवी, देखा मम्मी, अगर आपने उसे रोका नहीं होता ना, तो आज वो मेरे साथ रहता। मैंने उसे कभी रोका ही नहीं है। आप ही ने उसे रोका है, और आपने उसको अपने प्यार के बंधन में बांध लिया है। I hate you, mom. पल्लवी, बरखा, मैंने तुम्हें पहले ही कहा था कि पल्लवी को अपने रिश्ते के बारे में बता दो, लेकिन तुमने देर कर दी। मैंने देर कर दी अपनी बेटी की फीलिंग समझने में, काश समझ गई होती उसकी फीलिंग, तुम्हारी वजह से इतनी बड़ी गलती नहीं होती। क्या मुझसे प्यार करना आपके लिए गलती है? मुझे माफ कर दो मुकुल, मेरे शब्दों ने तुम्हें तकलीफ पहुंचाई। तुम्हारे बातों ने मेरे दिल को थमाया, लेकिन आज समझ में आया कि प्यार में कोई गलती नहीं होती। तुम्हारा प्यार मेरे लिए अनमोल है। गलती से मैंने तुम्हें प्यार किया। तुम खुश रहो बरखा, प्यार तो है हमारा, गलत या सही, तुमसे दूर रहना मेरे लिए सजा है। हम जा तो रहे हैं, पर अपनी यादें छोड़कर जा रहे हैं। उम्मीद है आपसे अब इतनी कि हमें जाने दिया, पर हमारी यादों को मत जाने देना।